फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आ गया हूँ DJI का ये लेटेस्ट ड्रोन जिसका नाम है DJI Air 3S। ये Air 3 वाले मॉडल का अपग्रेडेड वर्जन है जिसमें हमें काफ़ी सारी नई चीज़ें देखने को मिल जाती हैं, जैसे कि 1 इंच सेंसर वाला अल्ट्रा वाइड कैमरा, लो लाइट में भी क्रैशेस को अवॉइड करने के लिए एक डेडिकेटेड लाइडार, एडवांस लेवल की ट्रैकिंग और भी बहुत कुछ। तो गाइज, सबसे पहले करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग, फिर बात करते हैं एक एक करके इन सब फीचर्स के बारे में। तो दोस्तों, मेरा नाम है राम। विदाउट वेस्टिंग मच टाइम, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो दोस्तों, कुछ ऐसा दिखता है इस DJI Air 3S का बॉक्स। ये है इसकी फ्रंट साइड। यहाँ पर सबसे पहले ऊपर इसका नाम लिखा हुआ है, उसी के साथ नीचे इसकी एक फ़ोटो बनी हुई है। बैक साइड पे हमें फोल्डेड ड्रोन की फ़ोटो देखने को मिलती है और यहाँ राइट साइड पर लिखा हुआ है नॉट फॉर सेल, क्योंकि ये मुझे सिर्फ रिव्यू के लिए मिला है। नीचे यहाँ पर इसके स्पेक्स वगैरह मेंशन किए हुए हैं। साइड में यहाँ पर DJI की ब्रांडिंग है और नीचे की अगर बात करें तो वही सेम सीरियल और EAN नंबर्स वगैरह लिखे हुए हैं। बात करें अगर इस बॉक्स के वेट की, तो ये उठाने में काफ़ी भारी है। तो चलिए अब इसे खोल के भी देख लेते हैं कि इसके अंदर क्या क्या इंक्लूडेड है। ऐसे ऊपर से देखने में हमें कंट्रोलर और एक गत्ते का बॉक्स दिखाई दे रहा है। तो चलिए सबसे पहले कंट्रोलर को निकाल लेते हैं। ये एक बड़ी डिस्प्ले वाला RC2 कंट्रोलर है। हालांकि ये फ्लाई मोर कॉम्बो किट नहीं है, तब भी इसके अंदर इन्होंने कंट्रोलर इंक्लूड किया हुआ है। कंट्रोलर के साइड में एक छोटा सा बॉक्स है जिसमें मेरे ख्याल से होंगे एक्स्ट्रा प्रोपेलर्स और चार्जिंग केबल। साथ में यहाँ पर इन्होंने एक काले फोम के साथ पार्टीशन कर रखा है। इसी के नीचे है हमारा ड्रोन। तो चलिए अपने मेन आइटम ड्रोन को भी बॉक्स से बाहर निकाल लेते हैं। तो गाइज, ये काफ़ी बड़ा और भारी है। मैं पर्सनली DJI Mini 4 Pro यूज़ करता हूँ, उसके कंपैरेटिवली इसका साइज़ काफ़ी बड़ा है। मैं इसे एक बार आपको सामने से भी दिखा देता हूँ। सामने इसके सेंसर्स और कैमरा को प्रोटेक्ट करने के लिए एक प्लास्टिक की शील्ड लगी हुई है। तो चलिए इसके लैंडिंग गियर्स को भी खोल के देखते हैं एक बार। तो इसकी सारी लैंडिंग गियर्स अब खुल चुकी हैं। ये ड्रोन जो है ना गाइस, चारों तरफ से सेंसर से रिप्ड है। तो चलिए इसके कैमरा के सामने से अब ये शील्ड हटा के भी इसके डबल कैमरा सेटअप पर भी एक नज़र डाल देते हैं। वाओ गाइस, जस्ट हैव अ लुक एट दीज माइटी कैमरास हियर। आप इनसे वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल दोनों ही वेज में शूटिंग कर सकते हो। दिस गिम्बल विल एश्योर मैक्सिमम स्टेबलाइजेशन। अबव दिस यू हैव द न्यू लाइडार फॉर ऑब्स्टिकल अवॉइडेंस एट लो लेवल ऑफ लाइट। गाइस, नीचे जो बड़ा कैमरा है वो इसका मेन 50 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा है जिसमें 1 इंच का सेंसर लगा हुआ है। ऊपर लगा है 48 मेगापिक्सल का 70 मिलीमीटर लेंस वाला टेली कैमरा। चलिए अब ड्रोन को साइड में रख के देख लेते हैं कि इस बॉक्स में हमें और क्या क्या देखने को मिलता है। सबसे पहले से खोलने पर इसमें से निकलती है यूज़र मैनुअल और कुछ स्टिकर्स। साथ ही है इसमें और 2 एक्स्ट्रा प्रोपेलर्स जो कि हर DJI के ड्रोन में आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। और लास्ट में है यहाँ पर हमारे पास एक Type-C to Type-C केबल फॉर चार्जिंग एंड डेटा ट्रांसफ़र पर्पसेस। इस केबल को लगाने की जगह ड्रोन की बैक साइड में है। इसको डालने के लिए आपको इस प्लास्टिक के कवर को खोलना पड़ता है और ऐसे प्रेस करके ये वापस भी बंद हो जाता है। इसी के ऊपर है इसकी 4276 mAh की बैटरी, जिसे इस बार इम्प्रूव किया गया है। साइड में यहाँ 2 बटन्स दे रखे हैं जिन्हें एक साथ प्रेस करके खींचने से ये बाहर आ जाती है। एक बार फुल चार्ज करने पे ये आपको 35 to 40 मिनट्स का फ्लाइंग टाइम दे देती है। केबल के स्लॉट के नीचे ही है मेमोरी कार्ड डालने की जगह। इस ड्रोन की वैसे तो इंटरनल मेमोरी को 8 GB से बढ़ाकर 42 GB कर दिया गया है, लेकिन आप इसमें अलग से मेमोरी कार्ड भी यूज़ कर सकते हो। Back from the dead. Ladies and gentlemen, you're all invited to go fucking mental on this motherfucking drop.
countdown has just begun. Are you ready? तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं इसके कैमरास के बारे में। इसका जो मेन कैमरा है यहाँ पर नीचे जैसा कि आप देख सकते हो वो 24 मिलीमीटर की फोकल लेंथ के साथ आता है और इस बार 50 मेगापिक्सल के हाई रेजोल्यूशन इमेज सेंसर के साथ देखने को मिल जाता है। इसके सेंसर का साइज़ है 1 इंच जो कि काफ़ी ज़्यादा बड़ा है और अमेजिंग है। इसका मतलब यह है कि आप लो लाइट में भी हाई क्वालिटी की फुटेज शूट कर सकते हो। बात करें अगर इसके सेकंड सेंसर के बारे में तो वो यहाँ पर ऊपर है। इसकी फोकल लेंथ है 70 मिलीमीटर और साथ ही इसके साथ आपको 3x जूम का ऑप्शन मिल जाता है, तो दैट मीन्स कि लगभग 140 मिलीमीटर तक आप जूम इन कर सकते हो। इसके सेंसर की अगर बात करें तो उसका साइज़ है 1/1.3 इंचेस जो कि काफ़ी सही है। इससे आप 48 मेगापिक्सल तक की रिजोल्यूशन में शूट कर सकते हो। दोनों ही सेंसर्स 4K 60 FPS और 10 बिट वीडियो को सपोर्ट करते हैं और दोनों में ही आपको 14 स्टॉप्स तक की डायनामिक रेंज देखने को मिल जाएगी जो कि एक ड्रोन के लिए बहुत बड़ी बात है। इससे आप सोनी के FX3 कैमरा तक के कलर्स को मैच कर सकते हो। साथ ही आपको D-Log और HLG जैसे वीडियो मोड्स भी देखने को मिल जाएंगे। DJI के बाकी ड्रोन्स की तरह आप इस ड्रोन से भी बहुत ही तगड़े क्विक शॉट्स ले सकते हो। मैंने आपको दिखाने के लिए कुछ सैंपल शूट करे हैं जो कि एकदम रॉ फुटेज है बिना किसी फिल्टर या कलर ग्रेडिंग के। So let's have a look at them as well. फ्रेंड्स यहाँ पर मेरे पास मेरा अपना ड्रोन भी है जो कि है DJI का Mini 4 Pro। इसी से मैं अपनी वीडियोस वगैरह शूट करता हूँ। मैंने सोचा क्यों ना इन दोनों को कंपेयर करके भी आपको एक बार दिखा दूँ। तो उठाने में ही पहले इसका वेट इससे डबल है और साइज़ भी ऑलमोस्ट डबल ही है। अगर बात करें कैमरा की तो इसके कैमरा को देखिए, इसका कैमरा इसके सामने एकदम बच्चा लग रहा है। इतना छोटा सा सेंसर है इसका, आई थिंक 1/2 इंच का सेंसर है और इसके डबल कैमरा सेटअप के सामने तो ये कहीं पे भी नहीं टिकता। इस ड्रोन में आपको काफ़ी एडवांस लेवल के डिफरेंट ट्रैकिंग मोड्स भी देखने को मिल जाएंगे जिनसे आप बहुत ही प्रिसाइजली मूविंग ऑब्जेक्ट्स और पर्सन्स को ट्रैक कर सकते हो। सामने वाले सीन को मैंने इसके फोकस ट्रैक मोड पे शूट किया है। इसमें ये पूरे सीन में जो भी ट्रैकेबल ऑब्जेक्ट्स हों उन्हें डिटेक्ट कर लेता है और बड़े प्रिसीजन से ट्रैक करता है। अगर देखिए मैं पेड़ के पीछे छुप जाता हूँ और फिर जैसे ही मैं वापस बाहर निकलता हूँ तो निकलने पे ये दोबारा मुझे ट्रैक करना स्टार्ट कर देता है। इवन की ऑब्जेक्ट आपसे काफ़ी डिस्टेंस पर भी हो तब भी आप इजीली उसे ट्रैक कर सकते हो, जो कि पुराने वाले ड्रोन में पॉसिबल नहीं था। उसमें आप एक पर्टिकुलर डिस्टेंस तक ही किसी को ट्रैक कर सकते थे। इस ट्रैकिंग मोड को जैसा आप देख सकते हो यूज़ करके सिनेमैटिक शॉट्स ले सकते हो जो कि आपके कंटेंट को बहुत ही इंप्रेसिव और अट्रैक्टिव बना देंगे। आप इस ड्रोन से फास्ट मूविंग ऑब्जेक्ट्स को भी इजीली ट्रैक कर सकते हो, जैसे यहाँ मैं अपनी कार को कर रहा हूँ। इसके लिए आपको 3 डिफरेंट मोड्स देखने को मिल जाते हैं जैसे कि एक्टिव ट्रैक, स्पॉटलाइट और POI। मैं यहाँ यूज़ कर रहा हूँ POI मोड। इसमें ड्रोन मेरी कार को सेंटर में रख रहा है और सिनेमैटिक शॉट लेने के लिए कार के साथ साथ मूव हो रहा है, जो कि देखने में एकदम ऑसम लग रहा है।
DJI Air 3 में काफ़ी सारे सेंसर्स दिए हुए थे जो कि ऑब्स्टेकल्स को अवॉइड करके आपको फ्लाई करने में हेल्प करते थे, लेकिन इस वाले ड्रोन में तो इन्होंने एक डेडिकेटेड लाइडार दे रखा है। आपको पता होगा कि लो लाइट में सेंसर्स ऑफ हो जाते हैं और क्रैश के चांसेस बढ़ जाते हैं, लेकिन अब ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है क्योंकि आपके पास अब यहाँ पर एक डेडिकेटेड लाइडार है जो कि बिना GPS को यूज़ करे आपको ईजिली लैंड, टेक ऑफ, रिटर्न टू होम वगैरह हर फंक्शन में हेल्प करता है। इन दोनों कैमरास की मदद से आप काफ़ी हाई रेजोल्यूशन की फ़ोटोज़ भी क्लिक कर सकते हो। इस बार पैनोरामा मोड में एक अपडेट दिया गया है, आप अब खुद कस्टमाइज़ कर सकते हो कि एक सीन में कहाँ से कहाँ तक आपको पैनोरामा करना है। फ्रेंड्स, बहुत से लोग मुझसे कमेंट्स में पूछते रहते हैं कि ये इंडिया में कितने का पड़ेगा, तो मैं आपको एग्जैक्ट प्राइस तो नहीं बता सकता, लेकिन जर्मन प्राइसेस को मैं आपको रुपीज़ में कन्वर्ट करके एक अप्रॉक्स वैल्यू देने की कोशिश करता हूँ। तो ये जो ड्रोन है ये आपको 3 डिफरेंट कॉम्बिनेशंस में ख़रीदने को मिल जाएगा। पहला कॉम्बिनेशन है DJI Air 3S विद नॉर्मल RC कंट्रोलर, तो ये आपको पड़ेगा लगभग 1 लाख के करीब। उसके बाद यही सेम कॉम्बिनेशन अगर आप फ्लाई मोर कॉम्बो किट के साथ लेते हो तो वो 1.25 लाख के करीब पड़ेगा। और अगर आप DJI Air 3S अलॉन्ग विद RC2 कंट्रोलर जिसमें बड़ी डिस्प्ले होती है और फ्लाई मोर कॉम्बो किट के साथ लेते हो तो वो 1.5 लाख के करीब पड़ना चाहिए। मेरे पर्सनल ओपिनियन में ये ड्रोन खरीदना उन इन्फ्लुएंसर्स और कंटेंट क्रिएटर्स के लिए अप्रोप्रिएट है जो हाई क्वालिटी की एरियल फुटेज शूट करके अपने कंटेंट्स को इम्प्रूव करना चाहते हैं। इस ड्रोन से आप जो DJI की मैविक सीरीज़ है उस लेवल तक की हाई क्वालिटी फुटेज शूट कर सकते हो। बाकी बात करें यहाँ जर्मनी में तो इस कैटेगरी का ड्रोन उड़ाना यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, आपको ड्रोन का लाइसेंस तक करना पड़ता है। सो फ्रेंड्स, दैट्स इट फॉर टुडेज वीडियो। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ड्रोन और ड्रोन से रिलेटेड कंटेंट देखना पसंद है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। मैंने काफ़ी सारे ड्रोन्स पे वीडियोस बना रखी हैं जैसे कि DJI Neo, Mini 4 Pro एटसेट्रा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।